हाय दोस्तों, मैं हूं आपके साथ तन्वी सूद। आपका स्वागत है हमारे चैनल में। बिग बॉस 13 के चाहने वाले अपने इस फेवरेट शो का बड़ी ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। जब से इस बात का खुलासा हुआ है कि ये शो इस महीने के एंड में शुरू हो सकता है, तभी से बिग बॉस को लेकर तरह तरह की खबरें सामने आ रही है। हाल ही में शो के 3 प्रोमो भी रिलीज हुए, जो कि लोगों को काफी पसंद आए। वहीं भाईजान ने प्रोमो के जरिए खुलासा कर दिया है कि इस बार शो में काफी कुछ नया देखने को मिलने वाला है। वहीं अब लीजिए शो से जुड़ी एक और बड़ी खबर सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बिग बॉस 13 में मेल वॉइस की तरह फीमेल वॉइस भी गूंजने वाली है। खबरों की माने तो बिग बॉस के तौर पर हमेशा अतुल कपूर की दमदार आवाज ही सुनने को मिली है, लेकिन इस बार इस शो में फीमेल वॉइस भी सुनाई देगी। शो के दौरान घर में मौजूद सभी कंटेस्टेंट्स को मेल और फीमेल दोनों ही वॉइस में इंटरेक्शन मिलेंगे। खबर तो ये भी है कि फीमेल बिग बॉस कंटेस्टेंट्स को कमांड देंगी। हालांकि बिग बॉस के मेकर्स ने अभी तक इसको लेकर किसी तरह की ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं की है, लेकिन कहा जा रहा है कि जल्द ही इसे लेकर खुलासा होने वाला है। सुनने में तो ये भी आ रहा है कि फीमेल वॉइस के अलावा सलमान खान के साथ भी एक फीमेल होस्ट नजर आएंगी। इस लिस्ट में सबसे ऊपर कटरीना कैफ का नाम है। खैर, सलमान के साथ कौन को होस्ट करेगा, इसके बारे में भी जल्द पता चल ही जाएगा। बात करें कंटेस्टेंट्स की, तो इस बार शो में दलजीत कौर, रिद्धि डोगरा, अंकिता लोखंडे, देवोलीना, सिद्धार्थ शुक्ला, राजपाल यादव, जरीन खान के अलावा और भी कई जाने माने स्टार्स के नाम शामिल हैं, जो इस बार के सीजन में नजर आ सकते हैं। देखने वाली बात तो अब ये होगी कि होने वाले इस बदलाव के चलते क्या बिग बॉस को टीआरपी में जगह मिलेगी या नहीं। वैसे आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉस से जुड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए।